ऐसे कैसे बैठी हो? काम वाली नहीं आई आज। तो बर्तन कौन धोएगा? आप। लो 500 रुपए, बर्तन धो दो। आपको क्या लगता है कि मैं 500 रुपए में बर्तन धोऊंगी? लो 1000 रुपए और आप धो के आओ। चलो कोई दिक्कत नहीं, लो 2000 रुपए, अब धो दो। ठीक है, बर्तन धो दो। लो 2.5, जाओ आप धो के आओ। लो पूरे 5000 रुपए, बर्तन धो के आओ। लो 10,000 रुपए, आप धो के आओ। मैं धोऊंगी बर्तन। 10,000 रुपए? हाँ। ठीक है, मैं बर्तन धो देता हूँ, अभी 2 मिनट लगेंगे।